हाय दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त संदीप। तो आज मैं अपने बेटे से बात करने जा रहा हूं। एक्चुअली उसे खाना खाने के लिए फ़ोन चाहिए होता है। तो मैं उससे चल के पूछता हूं जो उसको फ़ोन क्यों चाहिए होता है। वो बहुत देर से रो रहा है और हल्ला कर रहा है, जो मुझे फ़ोन चाहिए, फ़ोन चाहिए, फ़ोन चाहिए। तो चलिए आप लोग को भी दिखाता हूँ जो उसे फ़ोन एक्चुअली में क्यों चाहिए होता है, क्यों लेगा फ़ोन। तो चलिए उसके साथ अभी बात करते हैं। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। तो फ़ोन क्यों लेगा? खाना बन गया? कहाँ खाना बना है? अरे तो खाना कहाँ बना है अभी? तो तुम फोन देख के खा। बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। ऐसे नहीं खाएगा। क्यों? क्या क्या बोला तूने? सही से बोलो, सही से बोलो। खांसी हो रहा है। क्या बोला है? खांसी हो रहा है। अच्छा, खांसी हो रहा है। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। अच्छा, फोन देखने से खांसी ठीक हो जाता है? ओ, तो फिर खाना खाएगा फिर? अच्छा बेटा।